क्या आप जानते हैं कि एक नॉन मुस्लिम पर्सन को जब छींक आती है तो वो उस छींक के जवाब में क्या कहता है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप ये तो जानते ही होंगे कि जब एक मुस्लिम को छींक आती है तो वो उसके जवाब में क्या कहता है। तो आइए हम आपको दिखाते हैं मुस्लिम और नॉन मुस्लिम दोनों की वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मुस्लिम एंड इस्लाम इज द बेस्ट रिलीजन फॉर ऑल ह्यूमैनिटी। You my baby. الحمد لله يرحمك الله يهديكم الله ويصلح بالكم